लगा के घुसेड़ के चेक कर रहे हैं, या फिर कुछ लोग क्या करते हैं ये दोनों वायर को लगा के टच कराते हैं लाइव में, शॉर्ट कर देते हैं। ये सब नहीं करना है, ठीक है। इसकी टेस्टिंग के लिए सबसे बेस्ट क्या करना है, जो भी सप्लाई यहाँ पर आ रही है इसके बीच में एक फ्यूज वायर बांध दो, एक वायर पतला वायर लो, वो वायर यहाँ बांध दो, स्टार्ट करो। अगर वो जल जाता है, फ्यूज रेड कलर से जल के बंद होता है, मतलब बर्न हो गया वायर, जल गया, तो इसका मतलब आपकी सप्लाई यहाँ पर पूरी बूस्ट आ रही है।